السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته فالإمام راع وهو مسؤول عن رعيته والرجل راع في بيت أهله وهو مسؤول عن رعيته والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته رواه البخاري ومسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم زدني علما اسلامی بھائیوں اور عزیز بچوں ہمیں سب سے پہلے اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کی تعریف و تقدیس بڑائی و بزرگی بیان کرنے کے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں اس دار فانی کے اندر پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد ہمارے لیے ہمارے تمام طرح کی آشائشوں کو مہیا فرمایا جہاں اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے ہماری آرام کی چیزوں کو مہیا کیا ہے وہیں اللہ رب العالمین نے ہماری رشد و ہدایت کے لیے ہمیں سیدھے راستے پر چلانے کے لیے ضلالت و گمراہی سے بچانے کے لیے اللہ رب العالمین نے اس دار فانی کے اندر بہت سارے انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا درود و سلام کا نذرانہ ہو ان تمام انبیاء کرام پر خاص کر ہمارے آخری نبی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد و بارک وسلم حضرات اللہ رب العالمین نے اس دار فانی کے اندر بنی نوع انسان کو پیدا کیا اور اللہ رب العالمین نے ان کو پیدا کرنے کے بعد ان کے لیے ان کی آشائش کی چیزوں کو ان کی آرام کی چیزوں کو ان کی ضروریات زندگی کو مہیا فرمایا اللہ رب العالمین کی بہت ساری نعمتیں ہمارے اوپر ہیں انہی نعمتوں میں سے اللہ رب العالمین نے انسان کی زندگی میں خوشی کو لانے کے لیے اور انسانی زندگی کے اندر خوشیوں کو بھرنے کے لیے اور فطری طور پر
इंसानी ज़िंदगी में तस्कीन हासिल करने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मर्द और औरत का जोड़ा बनाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन दोनों उस जोड़े के अंदर खुशियां भरने के लिए उस जोड़े के अंदर फरहत व इंबसात लाने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको औलाद से नवाजा। अल्लाह रब्बुल आलमीन की एक बेशबहा कीमत है, बेशबहा नेमत है, इसकी कदर व कीमत का अंदाज़ा ऐसे शख्स से लगा सकते हैं आप, आपके माशरे और समाज के अंदर जिसके पास बेटे ना हों, जिसके पास औलाद ना हों, ऐसे शख्स से आप औलाद की कदर व कीमत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए कि हम में से जिन लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औलाद से नवाजा है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की बेशबहा कीमत है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की बेशबहा नेमत है, और ये खुश नसीबी की बात है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें औलाद से नवाजा है। सामीने किराम, औलाद माँ बाप के पास अमानत होती है, इनके साथ खैरख्वाही करना, इनके साथ भलाई का मामला अपनाना, इनकी इस्लाह और दुरुस्तगी करना माँ बाप की जिम्मेदारी होती है। माँ बाप का फ़र्ज ये नहीं होता है कि सिर्फ बच्चों के लिए खाने पीने की चीज़ें, रहने सहने की अशिया फराहम कर दें, अच्छे लिबास फराहम कर दें, बस वालदेन का फ़र्ज ख़त्म हो गया। नहीं दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर सूरह तहरीम के अंदर इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहा अन्नासु वल हिजारा अलैहा मलाइकतुन ग़िलाज़ुन शिदादुन ला यअसूना अल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलूना मा युमरून। कि ऐ ईमान वालों, अपने आप को और अपने अहल वयाल को जहन्नम की आग से बचाओ, जिस जहन्नम के ईंधन इंसान और पत्थर होंगे। ऐसी जहन्नम है जिसके ऊपर ऐसे तंदखू और ताकतवर फरिश्ते मुकर्रर हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी नहीं करते हैं और जिस चीज़ का अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको हुक्म देता है उसको बजा लाते हैं। सामने किराम, इस आयत मुबारक से मालूम हुआ कि हमें बजाते हो जहन्नम की आग से बचना चाहिए और अपने अहल वयाल को भी जहन्नम की आग से बचाना चाहिए। हमारे अहलो अयाल के अंदर हमारी बीवी और बच्चे और दीगर लोग आते हैं। हजरत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औलाद की तरबियत और इसी तरह से अपनी जिम्मेदारी को निभाने की तरफ तवज्जो दिलाई है। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयती, कि तुम में से हर शख्स जिम्मेदार है और हर शख्स को उसकी जिम्मेदारी के मुताबिक जवाबदेह होना होगा। फल इमाम राई व हुवा मसूलुन अन रईयती, वक्त का इमाम, वक्त का पेशवा, वक्त का अमीर ये जिम्मेदार है और उसकी जिम्मेदारी के मुताबिक सवाल किया जाएगा। कल क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे पूछेगा कि जो मैंने तुमको जिम्मेदारी अता की थी, क्या तुमने उस जिम्मेदारी को अदा किया कि नहीं अदा किया। ऐसे ही वर्रजलु राइन फी बैते अहलिही व हुवा मसूलुन अन रईयती, हर आदमी अपने घर के अंदर जिम्मेदार है और उसके घर वाले उसके रियाया हैं और उसके मुताबिक उसको जवाबदेह होना होगा अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ कि क्या उसने उनकी अच्छी तरह से तरबियत की थी कि नहीं की थी। ऐसे ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे हदीस मुबारक के अंदर फरमाया, वल मरअतु राइयतुन फी बैति ज़ौजिहा व हिया मसूलतुन अन रईयतिहा, और औरत अपने खाविंद के घर में, अपने शौहर के घर में जिम्मेदार है और उसको उसकी जिम्मेदारी के मुताबिक सवाल किया जाएगा। फकुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिहा, तो तुम में से हर शख्स जिम्मेदार है और हर शख्स को अपनी जिम्मेदारी के मुताबिक जवाबदेह होना होगा। सामने इकराम, इस हदीस मुबारक से मालूम होता है कि हम में से हर शख्स जिम्मेदार है, खुसूसी तौर पर वो लोग जिनके पास औलाद हैं वो अपनी जिम्मेदारी को बखूबी अंजाम दें, वरना अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ कल क़यामत के दिन जवाबदेह होना पड़ेगा। और जो लोग अपनी जिम्मेदारी से पहलू तही अख्तियार करते हैं, अपनी जिम्मेदारी को बखूबी अंजाम नहीं देते हैं,
अपनी जिम्मेदारी को जिम्मेदारी नहीं समझते हैं, ऐसे लोगों के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वईद आई है। हज़रत माकिल बिन यसार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत के रावी हैं, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने फरमाते हुए सुना, मा मिन अब्दिन यफ्तरईहि अल्लाहु रईयतन यमूतु यौमा यमूतु व हुवा गाशिन लिरईयतिहि इल्ला कद हज़म अल्लाहु अलैहि अल-जन्ना। कि जिस शख्स को अल्लाह रब्बुल आलमीन कोई जिम्मेदारी अता करता है, कोई भी जिम्मेदारी अता करता है, अगर उस जिम्मेदारी के अंदर वो धोखाधड़ी करता है, उस जिम्मेदारी को बखूबी अंजाम नहीं देता है, ऐसे शख्स पर अल्लाह रब्बुल आलमीन जन्नत को हराम कर देता है। गौर करने का मकाम है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे शख्स पर जो अपनी जिम्मेदारी को बखूबी अंजाम नहीं देता है, ऐसे शख्स पर जन्नत को हराम कर देता है। हजरात, औलाद भी हमारी जिम्मेदारी हमारे तहत हैं और हमारी जिम्मेदारी में है, हमें उनकी अच्छी तरबियत करनी चाहिए, हमें उनको दीनी माहौल अता करना चाहिए, हमें उनकी दीनी तरबियत करनी चाहिए ताकि वो बच्चे चल करके आगे हमारा नाम रोशन करें। ऐसा ना हो कि ये हमारी बदनामी का सबब बने, माशरे और समाज के अंदर हमारे लिए शर्मिंदगी का बाइस बने। अगर आप अपनी औलाद की अच्छी से तरबियत करेंगे, अगर आप अपने औलाद को दीनी तालीम दिलाएंगे, अगर आप अपनी औलाद को दीनी माहौल में और दीनी सांचे में ढालेंगे, तो आपके मरने के बाद भी आपको सवाब मिलता रहेगा इसका। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत के रावी हैं, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा मातल इंसानु इन्क़ता अन्हु अमलुहु इल्ला मिन सलास। आदमी जब इस दुनिया से रुख्सत हो जाता है, आदमी का जब इंतकाल हो जाता है, तो नेक आमाल का सिलसिला मुनक़ते हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, नेक आमाल उसको नहीं पहुँचते हैं, सवाब उसको नहीं पहुँचते हैं, सिवाय तीन चीज़ों के। पहले चीज़ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदक़तिन जारियतिन, कोई सदक़ा जारिया हो, उसके ज़रिया से इंसान के मरने के बाद उसका सवाब उसको पहुँचता रहता है। सदक़ा जारिया से मुराद आदमी ने कोई मस्जिद बना दी, मदरसा बनवा दिया, या कार्य खैर के अंदर वो पैसा खर्च किया, अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में पैसा खर्च किया, और वो पैसा जब तक लोग उससे फ़ायदा उठाते रहेंगे तब तक आपको उसका सवाब मिलता रहेगा आपके मरने के बाद भी। दूसरी चीज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मरने के बाद भी जिसका सवाब मिलता है, दूसरी चीज़ है और इल्म युन्तफ़ऊ बिही, ऐसा इल्म जिससे लोग फ़ायदा उठाएँ। मिसाल के तौर पर इंसान आलिम है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको दीनी इल्म अता किया है, ऐसे शख्स ने बच्चों को पढ़ाया, या इस तरह से कोई बेशबहा कीमती किताब लिख करके चला गया, और आने वाली मखलूक आने वाले लोग उससे फ़ायदा उठाएं, उसका सवाब भी उसके मरने के बाद उसको मिलता रहेगा। तीसरी चीज़ अवलदिन सालिहिन यद्उ लहु, तीसरी चीज़ इंसान के इंतकाल के बाद, इंसान की इस दुनिया से रुख्सत हो जाने के बाद जिसका सवाब इंसान को पहुंचता रहता है, तीसरी चीज़ है औलद सालिह यद्उ लहु, सालिह औलाद जो उसके लिए दुआ करे। अगर आप अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करेंगे, सही तरबियत करेंगे, इस्लामी सांचे में उनको ढालेंगे, तो यही बच्चे आपके इंतकाल के बाद, आपके उस दुनिया से रुख्सत होने के बाद आपके लिए दुआएं खैर करेंगे, और उन बच्चों का सवाब और उनकी दुआएं आप तक पहुँचेंगी। सामने कराम, ये छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चे जो होते हैं, कहा जाता है कि मन के सच्चे होते हैं, कहने वालों ने कहा है कि एक कोरे कागज की तरह होते हैं, एक सफ़ेद कागज़ की तरह होते हैं जिस पर कुछ लिखा नहीं होता है, आप उस पर जो कुछ लिखेंगे वही चीज़ उस पर नुमाया होगी और जाहिर होगी, वही चीज़ दिखेगी। ऐसे ही बच्चे होते हैं, बच्चों का दिमाग एकदम खाली होता है, आप जिस तरह से उनकी परवरिश करेंगे, जिस तरह से उनकी देख रेख करेंगे, जिस तरह का माहौल उनको मुहैया करेंगे, बच्चे उसी सांचे में ढलेंगे, बच्चे आगे चल करके वैसे ही होंगे। आप अगर उनको दीनी तालीम देंगे, दीनी माहौल में उनको रखेंगे, तो ये बच्चे चल करके आगे नेक बन सकते हैं, सालेह बन सकते हैं। और अगर आपने उनको अच्छी तरबियत नहीं दी, अगर आपने उनको अच्छी तरबियत नहीं दी, दीनी माहौल नहीं अता किया, और उससे पहलू तही अख्तियार की उनकी तरबियत करने से, तो कल आने वाला दिन आपके लिए शर्मिंदगी का बाइस होगा। कल आने वाला दिन ऐसा भी हो सकता है कि आपकी औलाद नासमझ हो, गुमराह हो, और आपको डंडे मार करके आपको घर से निकाल दें।
छोटे बच्चे जो होते हैं ये पूरे कागज़ की तरह होते हैं। हदीस शरीफ के अंदर आता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मा मिन मौलूदिन इल्ला युलदु अलल फितरते फअबवाहु युहव्विदानिही अव युनफ्रानिही अव युमज्जिसानिही। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, उसके वालदैन उसको यहूदी बना देते हैं, उसके वालदैन उसको नसरानी बना देते हैं, उसके वालदैन उसको मजूसी यानी आतिश परस्त बना देते हैं। ये कैसे होता है? ये माँ बाप की तरबियत का असर होता है। बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा हुआ लेकिन माँ बाप ने उसकी तरबियत, उसके माँ बाप यहूदी हैं, उसके माँ बाप नसरानी हैं, उसके माँ बाप दीगर दूसरे फिरकाल्ला से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, जैसा माहौल उसको अता करेंगे, जैसी परवरिश उसकी करेंगे, जैसी उसकी तरबियत करेंगे, बच्चा वैसा ही होगा। हजरत हजरत लुक्मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को नसीहत की थी और अपने बच्चे को, अपने बेटे को दीनी चीज़ें और अच्छी बातें, नेक बातें सिखलाई थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन बातों को सूरह लुक्मान के अंदर नकल किया है। अल्लाह के नबी उनमें से चंद चीज़ें मैं आप लोगों के सामने पेश करता हूँ कि एक बाप को किस तरह से अपने बच्चे की तरबियत करनी चाहिए। हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम अपने बेटे को नसीहत करते हुए हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम ने कहा, या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह। हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को जो सबसे पहले नसीहत की, सबसे पहला जो वाज किया वो ये कहा, या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह, ऐ मेरे प्यारे बच्चे, ऐ मेरे लाडले, अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ किसी को शरीक ना करना, इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, बेशक शिर्क इसमें बहुत बड़ा जुर्म है। इस आयत करीमा से मालूम हुआ, हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम की इस नसीहत से मालूम हुआ कि बच्चों की तरबियत करते वक्त सबसे पहली चीज़ जिसका ख्याल रखना चाहिए वो है सही अकीदे की तालीम। अपने बच्चों को सही अकीदे की तालीम देनी चाहिए, अपने बच्चों को सिखलाना चाहिए कि तौहीद क्या है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत को सिखलाना चाहिए, ये बतलाना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ही की वो ज़ात है जो रोज़ी देने वाली है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ही की वो ज़ात है जो मुश्किल कुशा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ही की वो ज़ात है जो तमाम चीज़ों, तमाम बीमारियों से शिफा देने वाली है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ही की वो ज़ात है जो रज़ाक है, कहार है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ही की वो ज़ात है जो नफ़ा और नुकसान पहुँचाने वाली है। इन चीज़ों की तालीम अपने बच्चों को बचपन ही में देनी चाहिए ताकि बच्चों का अकीदा सही हो, बच्चों के दिमाग में सही अकीदा रासिख हो जाए। ये बताना चाहिए कि भरोसा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन पर करना चाहिए, किसी गैर पर भरोसा नहीं करना चाहिए, किसी फौत शुदा शख्सियात से नहीं खौफ खाना चाहिए, खौफ खाया जाए तो सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन से खौफ खाया जाए। सामने इकराम हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को जहाँ बहुत सारी नसीहत की थी, वहीं पर हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को एक नसीहत ये भी की थी, या बुनैया अक़िमिस सलाह वामुर बिल मारूफ वनहा अनिल मुनकर वस्बिर अला मा असाबक। ऐ मेरे प्यारे बेटे, ऐ मेरे लखते जिगर, नमाज कायम करो, वामुर बिल मारूफ भलाई का हुक्म दो, वनहा अनिल मुनकर और बुरी चीज़ों से रोको, इन ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर, बेशक ये बड़ी ताकीदी कामों में से है। इस आयत करीमा के अंदर हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को जो नसीहत की थी वो क्या कहा, या बुनैया अक़िमिस सलाह, नमाज कायम करो। हमें भी अपने बच्चों को नमाज की ताकीद करनी चाहिए, नमाज पढ़ने का तरीका सिखलाना चाहिए, वज़ू करने का तरीका सिखलाना चाहिए, तहारत का तरीका सिखलाना चाहिए। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत के रावी हैं, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुरु औलादकुम बिस्सलाते वहुम अबनाउ सब्अ सिनीना वज़रिबूहुम अलैहा वहुम अबनाउ अशर सिनीन। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने बच्चों को 7 साल की उम्र में नमाज का हुक्म दो और जब ये बच्चे 10 साल के हो जाएं, अगर नमाज नहीं पढ़ते हैं तो नमाज ना पढ़ने पर उनको मारो, उन पर सख्ती करो और उनको तादीबी कार्रवाई करो। आज हमारा मामला क्या है, बहुत सारे लोग अगर अपने बच्चों को नमाज का हुक्म कैसे दें, खुद नमाज नहीं पढ़ते हैं, खुद नमाज की पाबंदी नहीं करते हैं,
तो खुद जब नमाज की आप पाबंदी नहीं करेंगे तो इसका तुम्हारे बच्चों पर बुरा असर पड़ेगा, आपके बच्चे इससे बुरा असर लेंगे। और आप अगर अपने बच्चों को नमाज का हुक्म भी देते हैं तो हो सकता है आपका बच्चा आप ही से सवाल कर बैठे कि अब वो आप खुद नमाज नहीं पढ़ते हैं। दूसरी नसीहत जो हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम ने इस आयत के अंदर की है, वामुर बिल मारूफ वनहा अनिल मुनकर, अपने बच्चों को ये समझाना चाहिए, ये बताना चाहिए कि जब वो अपने साथियों के अंदर रहें, अपने दोस्तों के पास रहें तो बेहुदा बातें ना करें, फोहश बातें ना करें, बल्कि दीन की बातें करें, भलाई की बातें करें, नेक और सालेह बातें करें, और इसी तरह से लोगों को भलाई का हुक्म दें और बुराई से रोकें। ये हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम एक बात के तई नसीहत कर रहे हैं अपने बेटे को। इसी तरह से हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए कहा था कि ऐ बेटे, ज़मीन पर अकड़ कर न चलना, लोगों को हकीर समझते हुए, लोगों को ज़लील समझते हुए और अपने आप को बड़ा समझते हुए अकड़ कर मत चलना ज़मीन पर, बल्कि अपनी ज़मीन के अंदर मियाना रवि अख्तियार करना और दरमियानी चाल अख्तियार करना। ये थे हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम। आप तफसील के लिए सूरह लुक्मान के अंदर तमाम चीज़ें जो हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को नसीहत की थी उसको पढ़ सकते हैं सूरह लुक्मान के अंदर। ये थे हज़रत लुक्मान अलैहिस्सलाम। अब आइए हम देखते हैं कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों के बारे में क्या फरमाया है और बच्चों को किस तरह की नसीहत की थी। यूँ तो हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी इंसानियत के लिए रहबर और मुअल्लिम बना करके भेजे गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों को, बूढ़ों को और इसी तरह से औरतों को, नौजवानों को, सबको नसीहतें की हैं, सबको सीधी राह दिखाई है। बच्चों की नसीहत, बच्चों के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी हदीसें हैं, इनमें से सिर्फ मैं एक हदीस आप लोगों के सामने पेश करूँगा, एक जामे हदीस पेश करूँगा। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत के रावी हैं, वो फरमाते हैं कि एक दिन मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी के पीछे बैठा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, या गुलाम अला उअल्लिमुका कलमातिन यनफउका बिहिन्ना, ऐ बच्चे, ऐ छोटे प्यारे बच्चे, क्या मैं तुमको ऐसी बातें ना सिखलाऊँ जो तुम्हें नफा बख्श हूँ, जो तुम्हें नफ़ा पहुँचाएँ। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये सुनकर कहा, बला क्यों नहीं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसी बातें आप मुझे बताइए जो हमारे लिए नफा बख्श साबित हों। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत करते हुए और उनको नफा बख्श बातें बतलाते हुए छोटे बच्चे को क्या फरमाया, इहफज़िल्लाह यहफ़ज़का, ऐ प्यारे बच्चे, ऐ छोटे बच्चे, इहफज़िल्लाह यहफ़ज़का, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम, अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन की शरीयत की हिफाजत करना, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारी हिफाजत करेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे नसीहत करते हुए फरमाया, इहफज़िल्लाह तजिदहु तुजाहका, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम की हिफाजत करते रहना, अल्लाह रब्बुल आलमीन को अपने सामने मददगार पाओगे। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटे बच्चे को नसीहत करते हुए आगे फरमाया कि वैदा सालता फस अल्लाह वैदा स्तानता फस तइन बिल्ला, अरे प्यारे बच्चे, अरे छोटे बच्चे, जब कोई चीज़ मांगनी हो तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगना, जब कोई किसी चीज़ के बारे में मदद तलब करनी होगी तो उसकी अल्लाह रब्बुल आलमीन से मदद तलब करना। आगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास को समझाते हुए और उनको नसीहत करते हुए फरमाया, وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَمِشْتَمَاتْ عَلَىٰ أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَئِنْ لَمْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَئِنْ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ، اے پیارے بچے، اے پیارے لاڈلے، یہ بات جان لو، یہ بات یقین کر لو کہ اگر پوری دنیا کے لوگ، پوری دنیا، پوری انسانیت اس بات پر اکٹھا ہو جائے تو تم کو کچھ نفع پہنچا دے، لَمْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَئِنْ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ، तो तुमको ज़रा बराबर नफ़ा नहीं पहुंचा सकते हैं मगर वो चीज़ जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारे लिए लिख दी है। वइन इस्तमाउ अला अन यग़ुर्रुका बिशैइन लम यग़ुर्रुका इल्ला बिशैइन क़द कतबहुल्लाहु अलैका, और अगर वो पूरी दुनिया के लोग इस बात पर इकट्ठा हो जाएं, इस बात पर मुत्तहिद हो जाएं कि तुमको कुछ नुकसान पहुँचा दें तो वो लोग कुछ भी तुमको नुकसान नहीं पहुँचा सकते हैं मगर जो चीज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारे लिए लिख दी हो वही चीज़ तुम्हें पहुंच सकती है।
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे नसीहत करते हुए फरमाया, तआरफ इलल्लाह फिर रखा यारिफ़ा फिर शिद्दा, ऐ प्यारे बेटे अल्लाह रब्बुल आलमीन को और अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुकूक को और लोगों के हुकूक को खुशहाली के अय्याम में अदा करते रहना, यारिफ़ा फिर शिद्दा, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारी मदद करेगा परेशानी के अय्याम में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास को यह भी की थी, रुफ़ियतिल अक़लाम व जफ़्फ़तिस सुहूब, अब कुछ होने वाला नहीं है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तकदीरें लिख दी हैं, रुफ़ियतिल अक़लाम कलम उठा लिए गए हैं, व जफ़्फ़तिस सुहूब और सहीफ़े खुश्क हो गए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नसीहत करते हुए फरमाया था, वालम अन्ना मा अख़्ताका लम यकुन लियुसीबका वमा असाबका लम यकुन लियुख़्तियका। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ऐ प्यारे बच्चे ये बात भी यकीन कर लो, इस बात को अपने दिल के अंदर बैठा लो कि जो चीज़ तुमको नहीं मिली है, जो चीज़ तुमको मिलने वाली नहीं है, वो चीज़ तुमको कभी नहीं मिलेगी, और जो चीज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारे लिए लिख दी है वो चीज़ तुमको मिलकर ही रहेगी, कोई शख्स उसको रोक नहीं सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत करते हुए आगे फरमाया, وَعَلَمْ أَنَّ النَّصْرَ مَعَ الصَّبْرِ وَأَنَّ الْفَجْرَ مَعَ الْكَرْبِ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بات بھی جان لو کہ مدد صبر کے ساتھ آتی ہے، آدمی جب مشکلات میں پریشانیوں میں صبر کرتا ہے تب اللہ رب العالمین کی مدد آتی ہے، ایسے ہی کشادگی خوشحالی فرحت و انبساط اس وقت آتی ہیں جب آدمی اللہ رب العالمین کی اللہ رب العالمین کی طرف سے دی ہوئی پریشانیوں میں، اللہ رب العالمین کی امتحانات میں پختہ اترتا ہے، تب اللہ رب العالمین کی مدد اس کے اوپر آتی ہے اور اس کے لیے خوشحالی اور خوشحالی آتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری بات جو اس حدیث شریف کے اندر نصیحت کرتے ہوئے حضرت عبداللہ بن عباس کو فرمایا تھا، وہ یہ کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ وَأَنَّ الْيُسْرَ مَعَ الْيُسْرِ وَأَنَّ الْيُسْرَ مَعَ الْيُسْرِ، کی آسانی परेशानी के बाद आती है, आदमी को आसानी उस वक्त मुयसर होती है जब आदमी परेशानियों को झेलता है। ये बातें हैं, इन बातों को भी हमें अपने बच्चों को तालीम देना चाहिए और बताना चाहिए कि ये चीज़ें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई हैं, इस तरह की चीज़ें अपने छोटे बच्चों के जहनों के अंदर राशि करनी चाहिए ताकि ये बच्चे आगे चल करके साले हों, आपकी बुढ़ापे की लाठी बन सकें और आपके लिए आपके नाम को रोशन कर सकें। نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے بچوں پر شفقت کیا کرتے تھے، ان کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کیا کرتے تھے۔ ایک حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بوسہ لیا، ان کی گال پر بوسہ لیا، حضرت اقرا بن حابس تمیمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، حضرت عقرا بن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بوسہ لیتے ہوئے دیکھا تو کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انا لی عشرۃ من الاولاد ما قبلت منہم احدا، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس دس دس بچے ہیں لیکن آج تک میں نے ان میں سے کسی کو بوسہ نہیں دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عقرا بن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف تعجب سے دیکھا اور فرمایا، من لا یرحم لا یرحم، جو شخص نرمی نہیں کرتا ہے اللہ رب العالمین اس کے اوپر نرمی نہیں کرتا ہے۔ اس حدیث مبارکہ سے معلوم ہوا کہ بچوں کے ساتھ شفقت کا معاملہ اپنانا چاہیے، ان کے ساتھ محبت کا معاملہ اپنانا چاہیے تاکہ یہ بچے اپنائیت کا شکار ہوں، یہ سمجھیں کہ ہمارے والدین ہم سے محبت کرتے ہیں، اور جب ان کے دل کے اندر یہ بات جاگزی ہو جائے گی کہ ہمارے والدین ہم سے محبت کرتے ہیں، ہمارے درمیان انصاف کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ ہم سے بہت زیادہ لاڈ و پیار کرتے ہیں، تو بچے آپ کے فرما بردار ہوں گے، آپ کے حکم کے پیرو ہوں گے اور آپ کی باتوں کو مانیں گے۔ اگر آپ ان کے ساتھ زیادہ سختی کریں گے، آپ ان کے ساتھ زیادہ سختی کا معاملہ اپنائیں گے تو یہ بچے آپ کے باغی ہو جائیں گے، نافرمان ہو جائیں گے اور آپ کی باتوں کو ماننے والے نہیں ہوں گے۔ حضرات، چند وہ امور آپ کے سامنے بیان کر دینا مناسب سمجھتا ہوں جن کے ذریعہ سے آپ کو اپنے چھوٹے بچوں کی تربیت کرنی چاہیے، اسلامی تربیت کرنی چاہیے۔ ان میں سے سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہوئے سب سے پہلے آپ اپنے بچے کو یہ سکھلائیں کہ اسلام کا معنی اور مفہوم کیا ہے۔ اسلام کا معنی اور مفہوم آپ اپنے بچوں کو سمجھائیں کہ اسلام کا معنی یہ ہوتا ہے
कि अल्लाह वहदहु अल्लाह रब्बुल आलमीन को वहदहु ला शरीक तसव्वुर करते हुए, उसकी फरमाबरदारी करते हुए और शिर्क से ला ताल्लुकी का इजहार करते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने अपने आप को झुका देना, इस चीज़ का नाम इस्लाम है। इसी तरह से अपने बच्चों को अरकान इस्लाम के बारे में बताना चाहिए कि अरकान इस्लाम ये हैं। अरकान इस्लाम के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस मुबारक को भी याद कराना चाहिए जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, बुनी अल इस्लाम अला खम्स, शहादत अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व इकामिस सलाह व इताइज़ ज़कात व हज बैतिल्लाह व सौम रमज़ान। इस्लाम की बुनियाद पांच चीज़ों पर रखी गई है, इस्लाम की बुनियाद पांच चीज़ों पर रखी गई है। उनमें से सबसे पहली चीज़ ये है कि अल्लाह रब्बुल इस बात की गवाही देना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिवा कोई माबूद पर हक नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। दूसरी चीज़ इस्लाम की बुनियाद जिन चीज़ों पर है उनमें से दूसरी चीज़ है नमाज कायम करना। तीसरी चीज़ ये है कि ज़कात अदा करना। चौथी चीज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन के घर का हज करना। और इसी तरह से पांचवी चीज़ रमज़ान के महीने के रोज़े रखने। इन पांचों अरकान के बारे में अपने बच्चों को समझाना चाहिए और बताना चाहिए और इसकी तालीम देनी चाहिए। ऐसे ही अपने बच्चों को बतलाना चाहिए कि ईमान किसे कहते हैं। छोटे बच्चों को ये समझाना चाहिए कि ईमान किसे कहते हैं। ईमान कहते हैं ज़बान से इकरार करने को, दिल से यकीन करने को और आज़ा और जवाहिर के जरिए से उसको अमल करने को ईमान कहा जाता है। इसी तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस याद करानी चाहिए जिसके अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरकान ईमान के बारे में बताया है। अरकान ईमान के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबर देते हुए फरमाया, अद्दुमिन बिललाह व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि واليوم الاخر واليوم الاخر والقدر من خيره وشره من الله। ये बात अपने बच्चों को बतलानी चाहिए कि अल्लाह पर ईमान रखना, उसके उसकी फरिश्तों पर ईमान रखना चाहिए और ऐसे ही उसके नाजिल करदा किताबों पर ईमान रखनी चाहिए, उसके भेजे हुए रसूलों पर ईमान रखना है और ऐसे ही आखिरत के दिन पर ईमान रखना है और अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान रखना है। इन चीज़ों के बारे में आप बताएं अपने बच्चों को कि अल्लाह पर ईमान रखने का मतलब क्या है, उसके फरिश्तों पर ईमान रखने का मतलब क्या है और इसी तरह से उसकी नाज़िल करदा किताबों पर ईमान रखने का मतलब क्या है, उसके रसूलों पर ईमान रखने का मतलब क्या है और आखिरत के दिन पर ईमान रखने का मतलब क्या है, अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान रखने का मतलब क्या है। इन चीज़ों के बारे में अपने बच्चों को मुफसल तौर से आप समझाएं और बताएं तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके बच्चों को सालेह बनाएगा, नेक बनाएगा और यही बच्चे आपके मुस्तकबिल में काम आने वाले होंगे। सामने इकराम उसी तरह से बच्चों की तरबियत करते हुए अपने बच्चों के झूठ बोलना तो गुनाह है ही, खुसूसन अपने बच्चों के सामने कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। अगर आप अपने बच्चों के सामने झूठ बोलेंगे तो यही बच्चे भी झूठ बोलना आप ही से सीखेंगे। अगर आप अपने बच्चों के सामने गाली गलौज पकेंगे, आप अपने बच्चों के सामने गाली देंगे तो बच्चे आपसे गाली सीखेंगे। अगर आप अपने बच्चों के सामने बुराइयाँ करेंगे तो ये बच्चे आपसे बुराइयाँ सीखेंगे। लेकिन यही चीज़ अगर इसके उल्टा आप अपने बच्चों के सामने सच बोलेंगे, आप अपने बच्चों के सामने शफ़क़त और नरमी का मुजाहरा करेंगे, आप अपने बच्चों के सामने दीनदारी का मुजाहरा करेंगे तो ये बच्चे आपके नेक होंगे, साले होंगे। आपको अपने बच्चों के सामने झूठ नहीं बोलना चाहिए। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत के रावी हैं, वो फरमाते हैं कि एक दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर तशरीफ़ लाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर तशरीफ़ लाए, उसी दौरान मेरी माँ ने मुझको बुलाया और कहा कि मैं तुझको कुछ दूँगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी माँ को बुलाकर पूछा कि तुम इनको क्या देने वाली थी। उनकी माँ ने जवाब दिया कि मैंने इसको खजूर देने का इरादा किया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा, अम्मा इन्नके लव लम तुती ही शैयन कुतिबत अलैके किज़्बा, अगर तुमने इनको किसी भी चीज़ का देने का इरादा ना किया होता तो ये भी चीज़ तुम्हारे ऊपर झूठ लिखी जाती। इस हदीस से मालूम हुआ कि अपने बच्चों के सामने झूठ नहीं बोलना चाहिए। और इसी तरह से अपने बच्चों को अगर बुलाया जाए तो कोई चीज़ देने के लिए बुलाया जाए तो वो चीज़ दिया जाए, जिस चीज़ का वादा किया जाए वह बच्चों से पूरा किया जाए। इसी तरह से बच्चों को खाने पीने के आदाब सिखलाने चाहिए। बच्चों को बताना चाहिए कि खाना शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह कहा जाता है। हज़रत
हज़रत अक़रा बिन हज़रत उमर बिन अबी सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत के रावी हैं, वो फरमाते हैं कि मैं एक बच्चा था, छोटा बच्चा था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में बैठा हुआ था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में बैठे हुए मैं बर्तन के अंदर, खाने के बर्तन के अंदर हाथ इधर उधर कर रहा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे समझाते हुए फरमाया, या गुलाम सम्मिल्लाह वकुल बेयमीनिका वकुल मिम्मा यलीक। नबी मुहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ बच्चे अल्लाह का नाम लेकर के यानी बिस्मिल्लाह कह करके खाना शुरू करो, अपने दाहिने हाथ से खाओ और अपने सामने जो चीज़ें पाओ वो चीज़ खाओ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटे बच्चे हज़रत इब्ने अबी सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को क्या ही बेहतरीन खाने की तरबियत की और क्या ही बेहतरीन बातें सिखलाई कि खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह करना चाहिए और दाहिने हाथ से खाना चाहिए और बर्तन के अंदर खुद बुद नहीं करना चाहिए, इधर उधर हाथ नहीं चलाना चाहिए, बल्कि जो सामने चीज़ें मौजूद हों उन चीज़ों को खाना चाहिए। सामनेकराम ऐसे ही अपने बच्चों को तहारत के बारे में सिखलाना चाहिए कि खुद वो अपने आप की सफाई करें, अपने कपड़ों की सफाई करें, अपने रहने की जगहों को सफाई करें और इसी तरह से अपने घर को साफ सुथरा रखें, इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, अत्तुहूर व शतरुल ईमान, पाकीजगी सफाई निसफ ईमान है। ऐसे ही दोस्तों हमें अपने बच्चों को, जहां हम अपने बच्चों की तरक्की के लिए, उनके मुस्तकबिल को संवारने के लिए दीनी तालीमात से आरास्ता और परास्ता करते हैं, दुनियावी तालीमात से आरास्ता और परास्ता करते हैं, वहीं हमें अपने बच्चों को दीनी तालीम भी दिलानी चाहिए, दीनी तालीम की तरफ उनको राग़िब करना चाहिए और दीन की तालीम सिखलाना चाहिए ताकि हमारे बच्चे दीन की तालीम सीख करके नेक बने, साले बने। अगर आपने अपने बच्चों को दीन से दूर रखा, दीन की तालीमात से दूर रखा, तो ये बच्चे आपके आगे चल करके गुमराह हो सकते हैं, ये बच्चे आपके आगे चल करके गलत अकीदे पर चलेंगे, ये बच्चे आगे चल करके गलत रास्ते पर चलेंगे। और अगर आपने अपने बच्चों को दीनी तालीम दी, दीनी तरबियत की, तो ये बच्चे साले और नेक होंगे। ऐसे ही छोटी बच्चियों को बचपने ही से उनको पर्दा करने का हुक्म देना चाहिए ताकि ये बच्चियाँ आगे चल करके पर्दा की अहमियत को समझें और इसी तरह से उनके दिल के अंदर ये बात वाजे हो जाए कि हमें पर्दा करना चाहिए। ऐसे ही हमें अपने बच्चों की जहाँ बहुत ज़्यादा तालीम व तरबियत करने के लिए जिद्दोजहद करनी चाहिए, वहीं हमें अपने बच्चों को की तालीम व तरबियत के लिए और उनकी इस्लाह और दुरुस्तगी के लिए दुआएँ करनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तीन दुआएं ऐसी हैं जो कबूल की जाती हैं, उनमें से एक दावतुल मज़लूम, मज़लूम शख्स की दुआ अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल करता है, दावतुल मुसाफिर, दूसरी चीज़ मुसाफिर शख्स की दुआ अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल करता है, तीसरी चीज़ दावतुल वालिदे लिवलदिही, अल्लाह रब्बुल आलमीन एक बाप की अपने बेटे के लिए दुआ को कबूल करता है। जब बाप अपने बेटे के लिए दुआ करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी दुआ को कबूल फरमाता है। के सामने इकराम हमें चाहिए कि हम अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करें, नेक तरबियत करें और दीनी माहौल में उनको ढालें, घर के अंदर दीनी माहौल बनाएं। और अगर हमने ऐसा नहीं किया तो ये बात जान लीजिए और ख़बरदार हो जाइए कि बच्चे हम जब बूढ़े हो जाएंगे हमारी लाठी के सहारा नहीं बन सकते हैं, हमारी ज़ईफ़ी की हालत में हमारी मदद करने वाले नहीं होंगे, और हमने उनकी अच्छी तरबियत करी तो हमारी सेवा और हमारी खिदमत ही हमारी ज़ईफ़ी की उम्र में करेंगे। आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ हो कि ऐ बारे इलाहा हमें अपने बच्चों की सही इस्लाह और तरबियत करने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हमारे बच्चों की अच्छी तरबियत करने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान और हदीस की रोशनी में आज हमने जो बातें सुनी हैं हमें उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे बच्चों को सालेह और नेक बना, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे बच्चों को नेक बना, एक बना, आमीन। वाकुम दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।